गुड इवनिंग फ्रेंड्स। ये सर को बैक पेन की शिकायत थी और खुद भी ये डॉक्टर हैं और हमारे पास कैसे आए थे सर? सर मैं तो नेट से देख के आया था। इंटरनेट से देख कर गए थे। अच्छा ठीक है। और इनकी ये एमआरआई की रिपोर्ट है डॉक्टर साहब की। इस एमआरआई में डिफ्यूज डिस्क बल्ज है, पोस्टीरियर सेंट्रल डिस्क एक्सट्रूजन है टाइप 4 L5 प्रोड्यूसिंग मॉडरेट टू सीवियर एक्स्ट्राड्यूरल कंप्रेशन ओवर थीकल सैक एंड impingement over transversing quadra equina nerve syndrome, nerve roots। तो सर को डिस्बल्स था पोस्टीरियर सेंट्रल और नर्व्स को कंप्रेस कर रहा था, जिसकी वजह से इनको रेडिएटिंग पेन आ रहा था। क्या प्रॉब्लम आ रही थी सर, थोड़ा बताएंगे? मुझे 6 महीने पहले से पेन स्टार्ट हुआ था। कमर तो पहले से भी दर्द होता रहती थी, लेकिन 6 महीने से जो हमको प्रॉब्लम जो बढ़ती जा रही थी। तो मेरा जो मैंने पहले दिखाया तो वहाँ से फायदा नहीं हुआ। सर के पास मैं जब आया तो सर ने हमारा जो ट्रीटमेंट किया, सब मोबिलाइजेशन ये सब जो किया, ड्राई नीडल थेरेपी 2 बार की है, हमको उससे बहुत फायदा मिला हुआ है। अभी हमें 15 दिन ही हुआ है। जी जी। हाँ। कोई मेडिसिन भी यूज करी है? नहीं, मैंने कोई सर के यहाँ जब से आया हूँ तो मैंने सारी मेडिसिन बंद कर दी। कोई मेडिसिन नहीं यूज हो रही है। कोई मेडिसिन से बहुत फायदा हुआ है मुझे। अच्छा ठीक है। ये एक तरीके से जो सर की प्रॉब्लम है, या अभी मैं वीडियो में भी बोल रहा हूँ, इट्स ए काइंड ऑफ सर्जिकल केस। इसमें मोस्टली सर्जरीज होती हैं। ये मुझे कोई हेजिटेशन नहीं है इसको बोलने में, सर्जिकल केस है। और हम ट्राई कर रहे हैं कि सर का नॉन सर्जिकल एंड नॉन मेडिसिनल मैनेजमेंट करें, जो कि हम नॉन मेडिसिनल और नॉन सर्जिकल ट्रीटमेंट करते हैं। ऊपर वाले के आशीर्वाद से काफ़ी बेटर है। आपको अभी 15 दिन में जो हमारे पास आ रहे हैं उसका फीडबैक बताइए सर, कैसा लग रहा है? तो 15 दिन में हमें बहुत 80% फायदा हुआ है अभी तक। अभी जो हल्का से हो तो वो भी जल्दी ही कवर हो जाएगा, आई होप। चलिए बहुत बढ़िया। जब आप हमारे पास आए थे तो काफ़ी ज़्यादा हेजिटेटेड थे, काफ़ी परेशान थे। तो मुझे लग रहा था कि हम तो इसी पेन के साथ जीते रहेंगे। ऐसा मुझे नहीं लग रहा था कि हम जल्दी ठीक हो पाएंगे। जी जी जी। तो आपका कॉन्फिडेंस कब बढ़ा हमारे पास? जब आए थे शुरू में आप मेरे से कई क्वेश्चन हफ्ते भर में ही मुझे 2-3 दिन में ही मतलब हमको फायदा मिलने लगा था। जी जी जी। क्योंकि तो सर की कृपा से हमको लगता है हम जल्दी फिर ठीक हो जाएंगे। ठीक है सर, और ठीक हो जाएंगे। लोगों को अभी ये अवेयरनेस करना है, हमें बताना है कि अभी आज की डेट में हमारा फिजियोथेरेपी बहुत एडवांस हो गया है, मेडिकल साइंस काफ़ी आगे हो गया है। हम कैरोप्रैक्टिस करते हैं, ड्राई नीडल थेरेपी करते हैं, मैनुअल थेरेपी करते हैं। सबसे अच्छी चीज़ है कि असेसमेंट इज़ वेरी नेसेसरी। डॉक्टर हैं ये खुद ही ये समझते हैं सारी चीज़ें कि असेसमेंट इज़ वेरी नेसेसरी। अगर हम अच्छा असेसमेंट करेंगे, प्रॉपर तरीके से देखेंगे तो हमको सक्सेस जरूर मिलेगा। तो हमें मेडिसिन से अपने आप को बचाना है और सर्जरी से बचाना है। सबसे अच्छी चीज़ है, बिना सर्जरी के, बिना मेडिसिन के अगर हमको ठीक होते हैं तो इससे अच्छी चीज़ कुछ हो नहीं सकती। अभी इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए, और हमारा नंबर इस वीडियो में डिस्प्ले होगा। आप चाहें तो हमसे पर्सनली कांटेक्ट कर सकते हैं, हम जरूर आपकी हेल्प करेंगे। एक परमिशन चाहिए, क्या है वीडियो हम दूसरे लोगों को दिखा सकते हैं? श्योर। मैं चाहूंगा सर्जरी से पहले एक बार सर के जरूर मिलें और अपना ट्रीटमेंट लेके देखें। जरूर। आज हम ड्राई नीडल थेरेपी का सर का प्लान करके रखे हैं। ड्राई नीडल थेरेपी बहुत इफेक्टिव है लो बैक केसेस में और नर्व कंप्रेशन के केसेस में बहुत अच्छे उसके रिजल्ट्स हैं। हम ड्राई नीडल थेरेपी अभी यूज़ करेंगे और आपको दिखाएंगे कि कैसे हम लो बैक के केसेस में या नर्व कंप्रेशन है या डिस्क बल्ज है, वहाँ पे हम ड्राई नीडल थेरेपी का कैसे यूज़ करते हैं। थैंक यू सो मच। ठीक है। हमेशा सैनिटाइज करना है अपने हाथों को। ऑलरेडी कोविड चल रहा है तो सब लोग सैनिटाइज कर रहे हैं, लेकिन ये प्रोटोकॉल बहुत पहले से हम लोग पहले भी फॉलो करते थे। रिलैक्स रखेंगे। अभी मैंने मार्किंग करके रखा है इनके स्पाइन में। ये बहुत स्पेशल चीज़ है क्योंकि हम लोग स्पाइन का काम करते हैं, प्लस मैंने मास्टर्स किया हुआ है फिजियोथेरेपी का। उसके बाद स्पेशल कोर्सेज होते हैं जिसमें मैं CMT सर्टिफाइड हूँ। मैनुअल थेरेपी में कैरोप्रैक्टिस का भी एडजस्टमेंट करता हूँ। तो अभी ये मैंने मार्किंग कर रखी है, उस हिसाब से ही हम नीडल थेरेपी को यूज़ करते हैं। अगर हम मार्किंग को देखेंगे तो दिस आर बोथ PS-IS, इसके बीच में S2 है, दिस इज S1, दिस इज L5 वर्टिब्रा का स्पाइनस प्रोसेस है, दिस इज L4, दिस इज L3 एंड दिस इज L2। तो मैं L2 से लेकर के L5 के बीच में S2 तक के बीच में इनका ड्राई नीडल थेरेपी करूँगा। आराम से लेटना है सर, आपको कुछ भी नहीं करना है, जस्ट रिलैक्स। हाँ ठीक है। और इसके अलावा ड्राई नीडल थेरेपी करने से पहले हमें जो प्रिकॉशंस लेने होते हैं, अगर कोई थेरेपिस्ट इस वीडियो को देख रहे होंगे तो उनके लिए मैं बताना चाहता हूँ कि पेशेंट का शुगर लेवल कंट्रोल में होना चाहिए। फास्टिंग शुगर लेवल कभी भी 200 के क्रॉस नहीं जाना चाहिए, उसमें हम ड्राई नीडल थेरेपी यूज़ नहीं कर सकते। इसके अलावा पेशेंट की कोई भी एंटीबायोटिक नहीं चलनी चाहिए। अगर एंटीबायोटिक चल रही है तो बॉडी में ऑलरेडी वो ड्राई नीडल से इन्फ्लामेशन हो गया, उसको वो ख़त्म करेंगे। तो दोनों अपोजिट चीज़ें हो जाएंगी, इसलिए एंटीबायोटिक नहीं चलनी चाहिए। और प्रेग्नेंट वुमेन में ड्राई नीडल थेरेपी का बहुत ज़्यादा ध्यान देना चाहिए, क्योंकि
ड्राई नीडल थेरेपी से अबॉर्शन भी हो सकता है अगर कोई प्रेग्नेंट है 3 मंथ्स का। डिटेल्स अभी जहाँ बताने लायक नहीं है, अलग से कोई वीडियो बनाएंगे तो उसमें बताएंगे कि क्यों ऐसा होता है। ठीक है सर, कोई दिक्कत तो नहीं? लंबी सांस लीजिए। कौन से पैर में अभी आ रहा था दर्द? लेफ्ट में, राइट में अभी आ रहा था, पहले लेफ्ट में था। अभी राइट में आ रहा था। हाँ, और ज्यादा देर खड़े होने पर लेफ्ट में भी आता है। ज़्यादा राइट में हो रहा था। हाँ। इसलिए हम एक निडल राइट साइड में एक्स्ट्रा लगा दे रहे हैं इधर। ठीक है, अभी इसको लगा करके हम रखेंगे 15 से 20 मिनट तक, 20 मिनट तक छोड़ेंगे। उसके बाद में मैं अपने यहाँ जो प्रोटोकॉल फॉलो करता हूँ उस प्रोटोकॉल में मैं एक हॉट पैक भी देता हूँ 5 मिनट का, ताकि थोड़ा सा ब्लड सर्कुलेशन और अच्छा हो जाए। और उसके बाद में फिर और हम इसके ऊपर कोई मोडेलिटीज़ नहीं लगाते। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।